हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, मेरा 5th जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर बनाया हुआ वीडियो के ऊपर मैं आप लोगों से पूछा था कि आप लोगों को F-22 के ऊपर कोई स्पेशल वीडियो चाहिए कि नहीं, जिसका मुझे बहुत सारा जवाब आया। और आप सब लोगों को जिन्होंने मुझे ये वीडियो बनाने का रिक्वेस्ट किए हैं उनको बहुत शुक्रिया। दोस्तों, रिक्वेस्ट के तहत मैं आज F-22 के ऊपर आप लोगों को ये वीडियो पेश कर रहा हूँ, जिसमें मैं F-22 का खामियां और खूबियां के बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं डिटेल में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं उन लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले जिन्होंने मेरा अभी तक 5th जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर बनाया हुआ वीडियो को नहीं देखे है वो प्लीज पहले उस वीडियो को देख ले, जिससे आपको ये वीडियो को समझने में ज्यादा आसानी होगा। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, F-22 रैप्टर दुनिया का पहला 5th जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है। इसको यूनाइटेड स्टेट का एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर लॉकहीड मार्टिन कॉर्पोरेशन ने बनाया, और इस एयरक्राफ्ट को 5th जनरेशन सिंगल सीटेड ट्विन इंजन ऑल वेदर स्टेल्थ टैक्टिकल फाइटर एयरक्राफ्ट बोला जाता है, या फिर कहीं इस एयरक्राफ्ट को स्टेल्थ एयर सुपीरियरिटी एयरक्राफ्ट भी बोला जाता है। इस एयरक्राफ्ट को यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स के लिए बनाया गया था। यूनाइटेड स्टेट द्वारा एक एडवांस टैक्टिकल फाइटर प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था, जिसके तहत यूनाइटेड स्टेट को एक ऐसा एयरक्राफ्ट चाहिए था जो एयर सुपीरियरिटी रोल के साथ साथ ग्राउंड अटैक, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और सिग्नल इंटेलिजेंस का काम भी कर पाए। और उसके रिजल्ट में लॉकहीड मार्टिन द्वारा F-22 एयरक्राफ्ट का डिजाइन किया गया। इस एयरक्राफ्ट का एयरफ्रेम और वेपन सिस्टम लॉकहीड मार्टिन द्वारा डिजाइन किया गया है, जबकि बोइंग द्वारा विंग, फ्यूसलाज, एवियोनिक्स और ट्रेनिंग फैसिलिटी का डेवलपमेंट किया गया है। मतलब आप समझ सकते हैं कि ये एयरक्राफ्ट डिजाइन करना यूनाइटेड स्टेट के लिए कितना महत्वपूर्ण था कि यूनाइटेड स्टेट का दो बड़ा कंपनी बोइंग और लॉकहीड मार्टिन एक साथ आके एयरक्राफ्ट को डिजाइन किया। इस एयरक्राफ्ट का बहुत सारा वर्जन या बहुत सारा नाम है, जैसे कि F-22, FA-22, जबकि जब इस एयरक्राफ्ट को 2005 में फाइनली एयरफोर्स में शामिल किया गया तो इसका फाइनल नामकरण हुआ F-22A। पर ज्यादातर हम लोग इसको F-22 नाम से ही जानते हैं। जब इस एयरक्राफ्ट को यूनाइटेड स्टेट का एयरफोर्स में शामिल किया गया तो उस समय था 2005, और ये दुनिया का पहला 5th जनरेशन एयरक्राफ्ट बन गया। दोस्तों, इसका टेक्नोलॉजी और सोफिस्टिकेशन को आप ऐसे पता लगा सकते हैं कि 2019 में आने के बाद भी दुनिया का कोई भी कंट्री F-22 के लेवल का कोई भी एयरक्राफ्ट अभी तक डेवलप नहीं कर पाया। इससे ही हम लोग को पता चलता है कि F-22 कितना सोफिस्टिकेटेड और कितना टेक्नोलॉजिकली एडवांस एयरक्राफ्ट है। इस एयरक्राफ्ट का अगर प्रोग्राम कॉस्ट को देखें तो इसको लेकर बहुत सारा बातें हैं। जब यह एयरक्राफ्ट डेवलप हो रहा था उसी समय यूनाइटेड स्टेट को काउंटर करने के लिए रशिया और चाइना द्वारा भी ऐसा कुछ एयरक्राफ्ट के ऊपर काम किया जा रहा था जिससे F-22 को खतरा आ सकता था, जिस वजह से इस एयरक्राफ्ट का टेक्नोलॉजी को और सोफिस्टिकेशन को इतना खुफिया रखा गया कि इस एयरक्राफ्ट का प्रोग्राम कॉस्ट हद से ज्यादा बढ़ गया। इसके अलावा F-22 के बाद नेक्स्ट जनरेशन का प्रोग्राम F-35 जब आया वो F-22 से और ज्यादा एडवांस और सोफिस्टिकेटेड था, जिससे F-22 का चाहिदा यूनाइटेड स्टेट के एयरफोर्स में थोड़ा कम हो गया। और 2009 में ये डिसाइड किया गया कि सिर्फ 187 F-22 को ही प्रोड्यूस किया जाएगा, और आखिरी F-22 यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स को 2012 में मिला, जिसके बाद से अभी तक कोई भी नया F-22 को बनाया नहीं गया। बहुत लोग ये मानते हैं कि F-22 प्रोजेक्ट को खत्म किया गया F-35 एयरक्राफ्ट के वजह से, पर इसके पीछे कितना सच्चाई है वो क्वेश्चनेबल है। पर बहुत सारे लोग ये भी मानते हैं कि F-22 F-35 से ज्यादा सोफिस्टिकेटेड और एडवांस है, और साथ ही साथ यूनाइटेड स्टेट कभी भी नहीं चाहता था F-22 का टेक्नोलॉजी रशिया या चाइना जैसा किसी भी देश के हाथ में चला जाए, जिस वजह से बहुत बार ये भी सुनने को आया कि F-22 का टोटल डेटा या फिर ब्लूप्रिंट को यूनाइटेड स्टेट द्वारा ही डिस्ट्रॉय कर दिया गया, जिससे इसका डेटा चोरी होने का कोई भी आशंका नहीं रहा। और सिर्फ 187 एयरक्राफ्ट बनाने के पीछे जो सच्चाई है वो है F-22 का ऑपरेशनल कॉस्ट। माना जाता है कि F-22 को ऑपरेट करना बहुत कॉस्टली होता है। इसके अलावा इसको एक बार उड़ान भरने के बाद 24 से 48 घंटा लगता है दोबारा उड़ान भरने के लिए, जिस वजह से यूनाइटेड एयरफोर्स द्वारा इस एयरक्राफ्ट को काफी नापसंद भी किया जाता है। और यही कारण था यूनाइटेड स्टेट का एयरफोर्स के लिए F-22 का नक्शे कदम पे चल के नया एयरक्राफ्ट F-35 को डिजाइन किया गया। दोस्तों, F-22 कितना सोफिस्टिकेटेड है उसको जानने के लिए इतना ही काफी है कि यूनाइटेड स्टेट अपना एयरफोर्स के अलावा किसी भी करीबी एलाई जैसे ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ब्रिटेन या फिर इजराइल जैसे कंट्री को भी F-22 नहीं दिया, जबकि F-35 जैसे एयरक्राफ्ट को यूनाइटेड स्टेट टर्की, इटली जैसे कंट्री के साथ भी बनाने के लिए राजी हो गया। तो दोस्तों, आप लोग समझ सकते हैं कि F-22 F-35 से काफी ज्यादा सोफिस्टिकेटेड और एडवांस है, जिस वजह से इस एयरक्राफ्ट को किसी भी कंट्री को नहीं दिया गया। तो दोस्तों, अभी चलिए
जानते हैं कि F-22 का स्पेसिफिकेशन क्या है, मतलब इसमें क्या क्या खूबियां है। F-22 एक 5th जनरेशन सिंगल सीटेड डुअल इंजन मल्टी रोल टैक्टिकल स्टेल्थ एयर सुपीरियरिटी फाइटर है। मतलब इसको उड़ाने के लिए एक पायलट का जरूरत पड़ता है। इसका लंबाई करीबन 18.92 मीटर है। इस एयरक्राफ्ट का चौड़ाई करीबन 13.56 मीटर है, जबकि हाइट करीबन 5.08 मीटर है। इस एयरक्राफ्ट का विंग एरिया करीबन 76.04 मीटर स्क्वायर है। मतलब इसका विंग एरिया काफी ज्यादा है। वजन को देखें तो इस एयरक्राफ्ट का एम्प्टी वेट करीबन 19,700 केजी है, जबकि लोडेड वेट 29,410 केजी है और मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 38,000 केजी है। ये एयरक्राफ्ट इनिशियली करीबन 8,200 केजी का इंटरनल फ्यूल लेके उड़ान भर सकता है, जबकि एडिशनल 2 ड्रॉप टैंक के सहारे ये एयरक्राफ्ट करीबन और 12,000 केजी का फ्यूल लेके उड़ सकता है। इस एयरक्राफ्ट में पावर के लिए 2 प्रेट एंड विटनी F119 PW100 टर्बोफैन इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें थ्रस्ट वेक्टरिंग कैपेसिटी भी है और इस इंजन का ड्राई थ्रस्ट करीबन 116 किलो न्यूटन है, जबकि आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीबन 156 किलो न्यूटन है। मतलब दोस्तों इसका पावर से आप समझ सकते हैं कि ये जेट कितना ज्यादा पावरफुल जेट है। परफॉर्मेंस को देखें तो इस एयरक्राफ्ट का हाई ऑल्टीट्यूड मैक्सिमम स्पीड है करीबन माक 2.25, मतलब करीबन 2410 किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि इस एयरक्राफ्ट का सुपर क्रूजर स्पीड, मतलब जब ये एयरक्राफ्ट किसी एक जगह से दूसरी जगह कुछ रिकॉग्निशन मिशन के लिए जाता है तो स्लो स्पीड में करीबन माक 1.82 स्पीड के हिसाब से जा सकता है, जो होता है करीबन 1960 किलोमीटर प्रति घंटा। रेंज को चेक करें तो आपको पता चलेगा कि इस एयरक्राफ्ट का रेंज है करीबन 2960 किलोमीटर, वो भी 2 एक्सटर्नल फ्यूल टैंक के सहारे। मतलब ये एयरक्राफ्ट काफी ज्यादा फ्यूल का खपत करता है, जिस वजह से इसका रेंज थोड़ा कम है। इस एयरक्राफ्ट का कॉम्बैट रेडियस करीबन 852 किलोमीटर है। मतलब कॉम्बैट रेडियस के मामले में देखें तो ये एयरक्राफ्ट काफी अच्छा है। इस एयरक्राफ्ट का सर्विस सीलिंग, मतलब समुद्र के सतह से कितना ऊंचाई तक ये एयरक्राफ्ट उड़ सकता है, उसको देखें तो आपको पता चलेगा कि ये एयरक्राफ्ट समुद्र के सतह से करीबन 20,000 मीटर के ऊंचाई तक उड़ सकता है, जो कि अभी के जनरेशन का रशिया और चाइना द्वारा जो एयरक्राफ्ट बनाया जा रहा है उसका बराबर या फिर आप बोल सकते हैं कि उससे ज्यादा है, और F-35 से भी काफी ज्यादा है। मतलब डॉग फाइट के सिचुएशन में टॉप हाइट में जाके इस एयरक्राफ्ट को मार गिराने का क्षमता दुनिया का बहुत कम ही एयरक्राफ्ट में है। और F-22 का रेट ऑफ क्लाइंब भी काफी अच्छा है। ये एयरक्राफ्ट प्रति सेकंड 330 मीटर का स्पीड से नीचे से ऊपर की तरफ जा सकता है। दोस्तों F-22 का जी लिमिट को देखें तो आपको पता चलेगा कि इसका मैक्सिमम जी लिमिट है +9G, जबकि नेगेटिव जी लिमिट है -3G। मतलब ये एयरक्राफ्ट दुनिया का किसी भी दूसरा एयरक्राफ्ट के बराबर जी लिमिट को सहन कर सकता है। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि F-22 किस किस तरह का वेपन और कितना वेपन लेके उड़ान भर सकता है। F-22 में मेन गन के हिसाब से इस एयरक्राफ्ट में एक 20 मिलीमीटर का M61A2 वैल्कन रोटेटर 6 बैरल कैनन का इस्तेमाल होता है, जिसमें करीबन 480 राउंड गोली होता है। इस गन को इस एयरक्राफ्ट का डायना विंग के शुरुआती हिस्से में रखा गया है और वैल्कन गन का रेट ऑफ फायर दुनिया का किसी भी एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाला गन से ज्यादा है, जिससे डॉग फाइट के सिचुएशन में F-22 किसी भी एयरक्राफ्ट को पल भर में मार गिरा सकता है। F-22 रैप्टर में एयर टू एयर रोल के हिसाब से M120 एमराम मिसाइल का इस्तेमाल होता है, जो कि एक लॉन्ग रेंज या फिर बियॉन्ड विजुअल रेंज एयर टू एयर मिसाइल है। इसके अलावा M9 साइडवाइंडर शॉर्ट रेंज एयर टू एयर मिसाइल का भी इस्तेमाल होता है। इसके अलावा ग्राउंड अटैक के लिए इस एयरक्राफ्ट में JDAM बॉम्ब और GBU-39 बॉम्ब का इस्तेमाल होता है। दोस्तों हार्ड पॉइंट को देखें तो आपको पता चलेगा कि इस एयरक्राफ्ट में 3 इंटरनल वे है, मतलब ऐसा सिस्टम जिसमें हथियारों को रखने के बाद उसको छुपाया जा सके, जो कि एयरक्राफ्ट का स्टेल्थ कैपेसिटी को बढ़ा देता है। इसके अलावा दोनों विंग के नीचे हर एक में 2-2 एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट्स भी है। मतलब कुल मिला के 4 एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट्स है, जिसमें एमराम जैसे मिसाइल या फिर ड्रॉप टैंक्स को लेके ये एयरक्राफ्ट उड़ान भर सकता है। पर एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट का इस्तेमाल करना मतलब इस एयरक्राफ्ट का स्टेल्थ कैपेसिटी कम जाता है। चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि ये एयरक्राफ्ट एयर टू एयर मिशन के लिए और एयर टू ग्राउंड मिशन के लिए कितना कितना वेपन लेके उड़ान भर सकता है। जब F-22 एयर टू एयर मिशन में जाता है तो स्टेल्थ मोड में ये एयरक्राफ्ट करीबन 6 एमराम मिसाइल और 2 साइडवाइंडर मिसाइल लेके उड़ान भर सकता है। और जब ये एयरक्राफ्ट एयर टू ग्राउंड रोल के लिए जाता है, मतलब ग्राउंड अटैक रोल के लिए जाता है, तब 2 450 केजी का बॉम्ब के साथ या फिर 8 250 केजी बॉम्ब के साथ 2 एमराम और 2 साइडवाइंडर मिसाइल लेके उड़ान भर सकता है। एवियोनिक्स को देखें तो इस एयरक्राफ्ट में एक AN/APG-77 रडार का इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक स्कैन एरे रडार है और इसका रेंज करीबन 400 किलोमीटर है। और माना यह जाता है कि ये रडार छोटा एयरक्राफ्ट को भी बहुत दूर से डिटेक्ट कर सकता है, जिससे F-22 को और ज्यादा खतरनाक और शक्तिशाली एयरक्राफ्ट बना देता है। इसके अलावा इस एयरक्राफ्ट में मिसाइल लॉन्च डिटेक्टर और रडार वार्निंग डिटेक्टर भी लगाया हुआ है। इस एयरक्राफ्ट में जो रडार वार्निंग डिटेक्टर
इस्तेमाल हुआ है उसका रेंज भी 400 किलोमीटर से ज्यादा है। मतलब F-22 को किसी भी दूसरा एयरक्राफ्ट का रडार का सिग्नल 400 किलोमीटर दूर से पता चल जाता है। और दूसरे मिसाइल से बचने के लिए इस एयरक्राफ्ट में जैमर के साथ साथ दुनिया का सबसे एडवांस फ्लेयर्स भी लगाया गया है, जिस वजह से इस एयरक्राफ्ट को किसी भी एयरक्राफ्ट से निशाना बनाना काफी मुश्किल है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, और आप लोगों को अगर ऐसा कुछ और वीडियो चाहिए किसी स्पेशल एयरक्राफ्ट के ऊपर स्पेशल वीडियो, तो प्लीज उस एयरक्राफ्ट का नाम और किस विषय में आप लोगों को वीडियो चाहिए वो कमेंट में बताइए, और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के डिमांड के ऊपर जल्द से जल्द वीडियो बना के आप लोगों को दिखाने का। और मेरा F-22 के ऊपर बनाया हुआ वीडियो कैसा लगा आप लोगों को, आप प्लीज कमेंट में बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और मेरा वीडियो देखिए सबसे पहले। जय हिंद।